जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे CN न्यूज़ चैनल में। तथा आज बात करेंगे हम देश और दुनिया से जुड़ी संबंधित महत्वपूर्ण तथा सभी खबरों के बारे में। कोरोना से संबंधित सभी खबरों पर डालेंगे फिर कौन से 10 नियम लागू होने वाले हैं अपने देश में, जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। अक्षय कुमार ने डोनेट किए 25 करोड़ रुपए। हार्दिक पांड्या बोले, आप हैं मेरे रियल लाइफ हीरो। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नागरिक सहायता एवं आपात स्थिति राहत कोष की अनाउंसमेंट के बाद बॉलीवुड के स्टार अक्षय कुमार ने 25 करोड़ रुपए दान का ऐलान किया है। अक्षय कुमार की इस मदद की बॉलीवुड से लेकर खेल जगत में काफ़ी तारीफ हो रही है। भारतीय क्रिकेटर हार्दिक पांड्या और युजवेंद्र चहल ने अक्षय कुमार की तारीफ करते हुए ट्वीट किया है और उन्हें रियल लाइफ हीरो बताया है। अगर आप भी अक्षय कुमार को एक अच्छा एक्टर मानते हो और हार्दिक पांड्या को एक अच्छा ऑलराउंडर मानते हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और आप किस खिलाड़ी या किस हीरो के फैन हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप भी किसी शहर में रहते हो तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। लॉकडाउन से प्रदूषण पर कसा शिकंजा, सांस लेने लायक बनी सभी शहरों की हवा। देश में कोरोना वायरस के कारण 1000 से ज़्यादा पॉजिटिव केस सामने आए हैं। अब तक 27 लोगों की कोरोना वायरस के कारण मौत हो चुकी है। दुनिया भर में मरीज बढ़ते जा रहे हैं। दुनिया में 3000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और संक्रमित मरीजों की संख्या 7 लाख से भी अधिक हो चुकी है। इसी तरह भारत में भी कोरोना ने मरीजों की संख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ा ली है। पिछले 24 घंटों में कोरोना के 106 से ज़्यादा मामले सामने आए हैं। इसके बाद कोविड-19 मामले में 1000 का आंकड़ा भारत में भी पार कर दिया है। देश में यह वायरस अब तक 27 लोगों की ले चुका है जान। रेलवे विभाग ने शुरू की एक बड़ी मुहिम। पलायन करने वाले मजदूरों के लिए आगे आया। रेलवे खोल दिए अपने सारे चेक-इन। लॉकडाउन के चलते शहरों से पलायन कर रहे मजदूरों का पेट भरने के लिए IRCTC ने देश भर में मौजूद अपने बेस चेक-इन खोल दिए हैं। IRCTC की ओर से RPF एवं स्वास्थ्य पुलिस सहित NGO को भेजा भोजन, उपलब्ध कराया भोजन, जिससे रेल परिषद सहित अन्य जगहों पर रह रहे गरीबों और जरूरतमंदों और कामगारों को खाना नसीब होने लगा। IRCTC ने प्रतिदिन 20 लाख लोगों को भोजन उपलब्ध कराने की मुहिम जारी की है। यहाँ पर यह रोजाना IRCTC के द्वारा 2000 से अधिक लोगों को खाना खिलाता है। शनिवार को दिल्ली रेलवे स्टेशन परिसर में RPF ने 25,000 कामगारों को खाना खिलाया है। रविवार को दिल्ली में 5030 लोगों को खाना खिलाया है और बेंगलुरु में 2000 लोगों को खाना खिलाया है। मुंबई में 1500 से अधिक लोगों को खाना खिलाया है और पटना में 400 लोगों को, टाटा नगर में 400 लोगों से अधिक को खाना खिलाया है। यह रेलवे के द्वारा अच्छी मुहिम मानी जा रही है तथा इससे गरीब लोगों का पेट भी भर रहा है और जो लोग अटक गए हैं अपने घर पर किसी भी तरह नहीं पहुंच पाए या उन लोगों को भी रेलवे के द्वारा खाना उपलब्ध कराया जा रहा है। दोस्तों, सूत्रों से बहुत ही बड़ी खबर निकल के बाहर आ रही है। 5 मिनट में कोरोना रिपोर्ट देने वाली किट की गई है जारी। यह 100 रुपये में कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति का करेगी जांच। कोविड-19 के खिलाफ भारत ने जंग छेड़ दी है। देश में एक तरफ लॉकडाउन है, डॉक्टर और नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ मरीजों के उपचार में लगे हैं। वहीं देश का शीर्ष शोध संस्थान वैज्ञानिक औद्योगिक अनुसंधान परिषद CSIR इसकी किफायती जाँच किट और उपचार तलाश रहा है। कोरोना वायरस के बहाने पाकिस्तान ने फिर दुनिया के सामने अलावा कश्मीर का रहा। कश्मीर के चक्कर में हो गया पाकिस्तान बर्बाद, भारत मार देगा इसके मुंह में लात। इस पर अपनी जनता की बीमारी के बारे में तो सोचा नहीं जाता तथा उनकी जान बचाने के बजाय ये पाकिस्तान भारत के कश्मीर को हड़पना चाहता है। कोविड-19 का सहारा लेकर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के साथ ही विभिन्न मंचों पर पाकिस्तान ने एक बार फिर कश्मीर का मुद्दा उठाया है। हाल में कश्मीर पर UN सिक्योरिटी काउंसिल में इस्लामाबाद की तरफ से किए गए उसके प्रयासों पर ध्यान तक नहीं दिया गया था। 1 अप्रैल से बदल जाएंगे 10 नियम, आप पर सीधा पड़ेगा इनका प्रभाव। 1 अप्रैल 2020 से नए वित्त वर्ष की शुरुआत होने वाली है। कई जरूरी नियम बदलने जा रहे हैं। 10 ऐसे नियमों में बदलाव हो रहा है जो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जुड़े हुए हैं, इसलिए आप
पर भी इनका पड़ेगा सीधा प्रभाव। इनमें बैंकों के विलय से लेकर जीएसटी रिटर्न के नियमों में होने वाला बदलाव शामिल है। आइए जानते हैं क्या है ये नियम। नंबर 1, बैंकों का विलय। 1 अप्रैल से 10 सरकारी बैंकों का विलय कर 4 बड़े बैंक बनाए जाएंगे। यह देश में वित्तीय क्षेत्र का सबसे बड़ा विलय होगा। अगर आपका खाता इस बैंकों में है तो आपको खुद बदलावों की सूचियों को अपने विलयों व किस्तों को काटने वाले बैंकों को देना होगा। नियम नंबर 2, नया आयकर नियम। 1 अप्रैल 2020 से आयकर के नए सिस्टम को लागू कर दिया जाएगा। नए सिस्टम में खाता के बारे में बात होगी कि बिना कोई बचत किए भी करदाता छूट प्राप्त कर सकेगा। हालांकि ये पूरी तरह से वैकल्पिक व्यवस्था है। 3, विदेश यात्रा जाना होगा महंगा। 1 अप्रैल से सरकार विदेश यात्रा के कुल पैकेज पर स्रोत पर एकत्रित कर TST लगाएगी। वित्त वर्ष 2020-21 की शुरुआत से विदेश यात्रा पर 5% टैक्स चुकाना पड़ सकता है। नियम नंबर 4, नई GST रिटर्न फॉर्म। GST परिषद की 31वीं बैठक में 1 अप्रैल से नया GST रिटर्न फॉर्म लाने पर फैसला हुआ है। नया फॉर्म काफ़ी सरल होगा और रिटर्न भरने में काफ़ी आसानी होगी। नियम नंबर 5, नए वाहन नियम। 1 अप्रैल से देश में सिर्फ BS6 मानक वाले वाहन ही बिकेंगे। हालांकि कोरोना संकट के चलते सुप्रीम कोर्ट ने BS4 वाहनों का रजिस्ट्रेशन अप्रैल में सशस्त्र 10 दिन करने की अनुमति दी है। नंबर 6, दवाइयों से जुड़ा नियम। सरकार ने सभी मेडिकल डिवाइसों को 1 अप्रैल 2020 से ड्रग घोषित करने का फैसला लिया है। नियम नंबर 7, BS6 पेट्रोल डीजल। 1 अप्रैल 2020 से देश भर में BS6 ग्रेड के पेट्रोल डीजल की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। इंडियन ऑयल ने इसकी शुरुआत कई शहरों से कर दी है। हालांकि कीमत पर इसका असर हो सकता है। नियम नंबर 8, ज़्यादा मिलेगी पेंशन। सरकार ने एम्प्लॉय पेंशन स्कीम EPS नियम में बदलाव किया है। इसके तहत जो 26 सितंबर 2008 से पहले रिटायर हुए थे 6 लाख लोगों को 1 अप्रैल 2020 से ज़्यादा पेंशन मिलेगी। नियम नंबर 9, बेंचमार्क पर मिलेगा लोन। छोटे और मझोले कारोबारियों को 1 अप्रैल 2020 से नए मानकों पर कर्ज मिलेगा। कारोबारियों को परिवर्तनशील ब्याज दरों पर दिए जाने वाले सभी नए लोन को 1 अप्रैल से रेपो जैसे बाहरी मानकों से जोड़ा जाएगा। इससे ब्याज दर में आएगी कमी। नियम नंबर 10, मोबाइल डाटा होगा महंगा। दूरसंचार कंपनियों ने 1 अप्रैल से मोबाइल डाटा के लिए शुल्क बढ़ाकर न्यूनतम 35 रुपये प्रति GB की दर तय करने की मांग की है। यह मौजूदा दर से करीब 7 से 8 गुना है। अगर सरकार मंजूरी देती है तो इंटरनेट का इस्तेमाल होगा महंगा।